नमस्कार, मैं अशोक प्रियदर्शी। होली पूरे देश में मनाई जाती है। आमतौर पे जो होली है उसको सब लोग जानते हैं, लेकिन मगध में, खास करके मगध के नवादा, गया, शेखपुरा, बिहार, नालंदा, अरवल और फिर जहानाबाद के हिस्से में एक बुढ़वा होली का प्रचलन है। और ये बुढ़वा होली को अगर कह सकते हैं तो ये बुजुर्गों के सम्मान को लेकर के मनाया जाता है। इसकी एक कहानी है कि एक उस समय जो बुजुर्ग थे, उस समय वो होली नहीं खेल पाए थे, उस समय के जो राजा थे, तो उनके सम्मान में अगले दिन होली रखा गया था। और यही कारण है कि यह होली उस समय से चली आ रही है और इसको बुढ़वा होली के नाम से लोग जानते हैं। इसे बुजुर्गों के सम्मान के रूप में लोग भी देखते हैं। और आपको हम और सुनाते हैं, देखिए बुढ़वा होली में किस तरह का गीत है प्रचलन में, उसको भी सुनाते हैं। तलवार है पुराना लेकिन धार वही है, तलवार है पुराना लेकिन धार वही है, हो गया हूँ बूढ़ा लेकिन ताऊ वही है। हम मगध में पहली बार मेरा पदस्थापन हुआ है, यहाँ बुढ़वा होली का प्रचलन है। और आज जो है अभी 3:30 बजे के बाद पुनः यहाँ पर जो है आपका ये मटका फोड़ का कार्यक्रम होगा और साथ ही साथ जो है झूमका का जुलूस निकलेगा, तो उसकी भी तैयारी हम लोग ने किया है। अब जो है हम लोग इस होली मिलन के बाद उस कार्यक्रम में लग जाएंगे और पुनः जो है सबको हम लोग शांतिपूर्वक सारा कार्य संपन्न कराएंगे। आज बुढ़वा होली है और बुढ़वा होली का ये जो पारंपरिक अपना एक रंग होता है ना, कि हमारे देश में जो बुढ़वा होली है मनाया जाता है, इसमें खास करके बूढ़े लोग, ये ऐसा परम है, एक मौसम है और ये मौसम बूढ़ों का मिजाज बदल देता है और मिजाज बदल देता है रंग के माध्यम से। तो एक होली ऐसा पर्व है जिसमें बूढ़ों में जवानी का ये उत्सव, जवानी का रंग आता है। बुढ़वा खेले होली फाग में और मस्त रहे हर महीना, तो ऐसा बहुत सारे गीतों से ओत प्रोत होके और जवानी का महसूस करते हैं। सभी बूढ़े लोगों को बधाई। यहाँ परंपरागत होली तो चलती ही है, पूरे भारत में वो होली चलती है, लेकिन यहाँ मगध की एक परंपरा है और ख़ास करके नवादा में यहाँ बुढ़वा होली चलता है और बूढ़े लोगों के सम्मान के लिए यह होली रखा जाता है। आपने अभी कार्यक्रम देखा होगा, उसमें बूढ़ों के सम्मान के लिए एक से एक गीत गाए गए, जिसमें लोगों को इतना मन लगा, इतना अच्छा लगा कि उन्होंने कहा कि बार बार बुढ़वा होली आते रहे और हम लोग मौज मस्ती मनाते रहें।